আজকে আমরা তৃণমূল কংগ্রেসের এসসি এবং ওবিসি সেলের সাধারণ সম্পাদক অমরনাথ প্রসাদকে আমরা পেয়েছি আজকে বন্ধের দিনে সিপিএম যে বন্ধ দেখেছে সারা ভারত বন্ধ সেই ব্যাপারে আমরা ওনার কাছে কিছু জানতে চাইছি দেখি সবচেয়ে পাহাড়ে নিয়ে ভারতবাস কি বাতিল বলুন বলুন তো বাঙ্গালকে বলুন और मुझे लगता है कि सीपीएम की बात जितना ना कहे उतना ही बेटर है क्योंकि अगर मैं बोलूँगा तो वह हाईलाइटेड होंगे सारे बंगला में क्योंकि उनका ना ही यहाँ पे कुछ अस्तित्व है सीपीएम का ना ही कुछ है तो मेरे ख्याल से सीपीएम को लेके बोलना और या उनका बंद या कोई भी उनका पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हो तो मेरे ख्याल से आज के दिन में सीपीएम जो है बंगाल में ज़ीरो है इसीलिए हम सीपीएम की बातें या सीपीएम के फ्रंट की बातें ना बोले तो अच्छा रहेगा ज्योति बसु के लिए ममता बनर्जी देखो बात ऐसा है कि ज्योति एक, एक चीफ मिनिस्टर थे और हमारी अभी जो नेत्री है सीएम है वो शुभेच्छा उनको ज्ञापन की है तो मेरे ख्याल से इसको लेके विरोधी लोग ना बोले तो अच्छा है क्योंकि जितने भी भारतवर्ष के एक्स प्राइम मिनिस्टर बोलिए सीएम बोलिए जो भी बोलिए तो प्रधानमंत्री हैं तो तो इसके क्या पूरे में स्टार्ट होता होता है नहीं इसको लेके विरोधी अगर बोलते हैं तो विरोधी विरोधी है के पास कोई एजेंडा नहीं है इसीलिए बोलते जो लिस्ट लिखा था लिस्ट से मुस्लिम लोगों बोलते हैं सेवा देखिए ये तो गवर्नमेंट की बात है ये ममता बनर्जी या पॉलिटिकल की बातें नहीं है ये गवर्नमेंट की बात है गवर्नमेंट जो अच्छे समझेगी वो करेगी और शुभेंदु का काम है अभी विरोधिता करना बीजेपी की काम है विरोधिता करना बट मुझे लगता है कि ये विरोधिता बीजेपी अगर करती है वो गलत करती है किंतु बेनिफिट जो भी बेनिफिट हो मुस्लिम हो हिंदू हो जो भी हो चाहे वो बीजेपी की कोई इंसान हो या जो भी हो बेनिफिट किंतु हर एक इंसान को मिलता है इसीलिए इसका विरोधिता करना भारतीय जनता पार्टी का अच्छा नहीं है शुभेंदु एक हिंदू कास्ट लेके वोट मुद्दे थे अभी वो हिंदू के लिए वोट मांगे लेकिन अभी जो राज्य सभापति हुआ बीजेपी का शोभ भट्टा वो मुस्लिम को भी बुला रहे इसके आप क्या बताए देखिए ये तो उन लोगों का अंदरूनी मामला है दोनों का वो कहते हैं हिंदू ये मुस्लिम यहां ये इंसान बंगाल में ये जानता है कि हमारे जो संख्या लोगों का वोट है एक बहुत बड़ा मायने है और जहां तक शुभ कहते हैं हिंदू की बात है अरे हिंदू में तो हम भी हिंदू हैं हम भी तो तृणमूल कांग्रेस को वोट देते हैं इसी तरह तो बहुत हिंदू है जो तृणमूल कांग्रेस को वोट देंगे तो हिंदू हिंदू बोल के तो कोई फायदा नहीं है और जहां तक रह गया समीप भट की संख्या लघु की बात है ये दोनों का गेम प्लान है वो जानते हैं कि लघु को अगर मैं प्लीज ना करूं उनके अगर कुछ ना बोलूं तो शायद आने वाले दिन में 2026 है तो आके 26 में ही अटक जाएंगे 2026 हजार ছাব্বিশটা সিটেই আটকে যাবে দিনটা আমি আগেও বলেছি আজকেও বলছি যে ছাব্বিশে আটকে যাবে এর বেশি যাবে না দিলীপ ঘোষের একটা আলোচনা চলছিল যে দিলীপ ঘোষ বলেছে দু হাজার ছাব্বিশে তিন ঘট জয়েন করবে এরকম একটা হাওয়া চলছে সেই হিসেবে শুভেন্দুর রাজ আহ সল্টলেকে য্পিস কার্যালয় সেখানে গেছিল তো এই ব্যাপারে আপনি কি বলবেন যে দিলীপ ঘোষ কি জয়েন করবে না করবে না দেখুন আমার মনে হয় না ব্যক্তিগত হিসাবে দিলীপ ঘোষ জয়েন করবে কারণ হচ্ছেন আপনি একটু পিভিএস গেলে দেখতে পারবেন যে শ্রমিক ভট্টাচির সাথে খুব ভালো আন্ডারস্ট্যান্ডিং আছে দিলীপ ঘোষের ব্যক্তিগত আমি যেটুকুনি জানি তো এই জায়গাটা লড়াই রাজ্য সভাপতি হওয়ার লড়াইটা এটা দিলীপ ঘোষও চেয়েছিলেন যাতে শ্রমিক ভট্টাচার্যকে করা যায় শ্রমিক ভট্টাচার্য করলে ওনার বেনিফিটটা হবে দেখুন সেই বেনিফিটটা পেয়ে আজকে উনি দিল্লিতে ডাক কি হবে না হবে আমি জানি না কি হবে না হবে জানি না কিন্তু আমার মনে হয় দিলীপ ঘোষ বিজেপি তে আছেন বিজেপি তেই থাকবেন এটা মানে শ্রমিক ভট্টাচার্যের একটা মহিলা সংক্রান্ত কেস খুব ভাইরাল হচ্ছে এখন সবার মোবাইলে মোবাইলে সেটা কি বলবেন সেটা দেখুন আমার সাথে পরিচয় আছে অনন্যা খুব ভালো পরিচয় আছে দীর্ঘদিনের পরিচয় আছে আমি জানি ওনার ব্যাপারটা এবং ওনার অনেক কিছু যখনই কষ্টতে ছিলেন আমাকে শেয়ার করেছিলেন অনন্যা আমাকে যে দেখ ভাই এরকম এরকম প্রবলেম এই ব্যাপারটা তখন তখন তো শ্রমিক ভট্টাচার্য শ্রমিক ভট্টাচার্য ছিলেন না কথাটা হচ্ছে তো সো হোয়াট আমি খুব শীঘ্রই অনন্য কাছে যাব গিয়ে আমি একটা যৌথ কনফারেন্স রাখার চেষ্টা করব। এবং ওনার যাতে ন্যায় বিচার পাক শ্রমিকরা যে অন্যায়টা করেছেন তার বিরুদ্ধে সে যাতে সেগুলো যাবে উনি পাক সেটা আমি খুব শীঘ্রই করব এটা আমি বলছি